क्या हुआ, ये क्या है? ये बहुत अच्छा बेड है। बेड है? हाँ। ये क्या है? ये साइकिल किसने भेजा आपके लिए? नन्हे नन्नू बहुत ही नन्हे नन्नू मौसी। अच्छा, क्यों भेजा है? इसलिए मेरा आज बर्थडे, इसलिए वैसा है। अच्छा, वो आपका बर्थडे है। ओके, हैप्पी बर्थडे शिवा। आज मेरा केक आएगा ओके। और मेरा टोपी आएगा टोपी आएगा। और केक की आज ठीक है। बहुत प्यारा लग रहा है। बहुत प्यारा लग रहा है। तुम्हें